Now, while many are still trapped in the hills, there are those who've been lucky enough to have survived the ordeal. Here's some of them recounting the horror that they went through. बहुत डर गए थे साहब, बहुत डर गए थे। हम लोग को हिम्मत नहीं हो रही थी नीचे आने की। मंदिर का बाहर जो नंदी है ना, उधर उधर भी बहुत लाशें पड़ी थी। फिर मैं बाहर जाके देखा तो एक भी मेरे को रास्ता नहीं दिख रहा है, दुकानें नहीं दिख रही, कुछ नहीं दिख रहा है। मैंने मेरी लाइफ में ऐसी कभी यात्रा मैंने नहीं किया है। वो पहाड़ 15 पहाड़ चढ़ के मैं आया भाई, बहुत मरेले ऊपर, नहीं मालूम गवर्नमेंट को, सरकार को। सरस्वती नदी का वो बांध टूटा, फिर पानी आने लगा। तभी तक हमको दिखाई दिया कि ब्राउन कलर वाटर ऐसा जोर से आ गया कि विद इन 2 मिनट्स टू 3 मिनट्स 2 माला का एक जितना बिल्डिंग है उधर तक पानी पहुंच गया है। तो जिसको जगह है वो लोग चढ़ने लगा। वो नजदीक एक होटल था, जाके अबाउट 60 to 80 पीपुल एक ही रूम में, छोटा सा रूम में सब घुस के उधर बैठ